दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पर मैं आपका स्वागत करता हूं। और आज का जो वीडियो है वो मैं एक बहुत हमारी फिल्म जगत के बहुत महान महानतम कलाकार हुए, नायक हुए, उनको समर्पित करूंगा। और वो थे श्री मोतीलाल, श्री मोतीलाल राजवंश। ये बहुत पुराने दशक में रहे, ये 1965 तक रहे ये, और बहुत ही उच्च कोटि के कलाकार थे। बहुत ही अच्छी अच्छी फिल्में उन्होंने बनाई और बहुत अच्छी एक्टिंग वो करते थे, और वो नेचुरल एक्टर थे। नेचुरल एक्टर उनको इसलिए कहा गया क्योंकि उन्होंने किसी भी जगह से, किसी भी संस्थान से ट्रेनिंग नहीं ली थी, और वो पहले ऐसे नेचुरल एक्टर हुए। और उन्हें फिल्म देवदास में उनके रोल के लिए फिल्म फेयर अवार्ड भी दिया गया था, और लगभग 50 से ऊपर फिल्में उन्होंने की। और हमारे देश में जो राष्ट्रीय पुरस्कार जो दिए जाते हैं, उसमें ऐसा बहुत बार होता है कि जो बहुत जिनका योगदान रहता है, राजनीतिक जो हस्तक्षेप होता है उसकी वजह से बहुत से योग्य जो डिजर्व करते हैं, उन लोगों को उचित सम्मान मिल नहीं पाता है। ये हमारे देश की एक बहुत दुखद स्थिति है, और जो आज भी है, क्योंकि राजनीति एक ऐसी ऐसी एक चीज़ है, ऐसी एक जो है कहना चाहिए बुराई है, जो हर जगह विषाक्त वातावरण फैला देती है, और ये हर जगह होती है। इसके लिए कोई किसी को दोष देना, या मैं दोष देना नहीं चाहता किसी व्यक्ति विशेष को, पर राजनीति एक बहुत बुरी चीज़ है, और इसकी वजह से फिल्म इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे कलाकार हुए कि जिनका बहुत योगदान होने के बाद भी उनको कोई भी राष्ट्रीय पुरस्कार नहीं मिला। हो सकता है आगे इसमें सुधार हो, और इसके लिए किसी जवाबदार अगर हम ठहराएं तो हमारे जो कलाकार हैं वो भी जवाबदार हैं, कि उन्होंने खुद ये सोचना चाहिए कि अवार्ड मिलने के चक्कर में अपने आप को, अपनी कन्वेंसिंग करना, तिकड़म लगा के अवार्ड ले लेना, उन्हें इससे दूर रहना चाहिए। और एक उन्होंने संगठन बना के जो उनके जो बंधु जो भाई उनके रहते हैं उनको उनको आगे करना चाहिए। जब तक वो खुद ये सब नहीं करेंगे तब तक इस परिस्थिति में सुधार नहीं होगा, और ऐसे कई लोग जो बहुत कुछ करके भी अनजान निकल जाएंगे। तो ये गीत मैं उनको समर्पित करता हूँ, उन्हीं के ऊपर फिल्माया गया है। और इस गीत में जो विशेष बात है वो ये है कि इस गीत में उन्होंने एक शराब पिए हुए व्यक्ति का रोल किया है, और आप देखिए कि जो जिस तरह से वो शराब पीकर आते हैं अपने घर में और वो चलते हुए दिखाए हैं, वो एक्टिंग बहुत कठिन है, कोई भी नहीं कर सकता। वो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कोई स्वाभाविक जो शराबी है वो आ रहा है। तो बहुत अच्छी एक्टिंग की है। तो ये गीत मैं उनको समर्पित करता हूँ और कोशिश करता हूँ। रंगी को नारंगी कहे, बने दूध का खोया, चलती को गाड़ी कहे, देख कबीरा रोया, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या और भला सच है क्या, सब सच है, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में
झूठ क्या और भला सच है क्या, जिंदगी ख्वाब है, दिल ने हमसे जो कहा हमने वैसा ही किया, दिल ने हमसे जो कहा हमने वैसा ही किया, फिर कभी फुर्सत से सोचेंगे बुरा था या भला, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या और भला सच है क्या, जिंदगी ख्वाब है, एक कतरा मैं का जब पत्थर के होठों पर पड़ा, एक कतरा मैं का जब पत्थर के होठों पर पड़ा, उसके सीने में भी दिल धड़का ये उसने भी कहा, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या और भला सच है क्या, जिंदगी ख्वाब है, दिल ने हमसे जो कहा हमने वैसा ही किया, दिल ने हमसे जो कहा हमने वैसा ही किया, फिर कभी फुर्सत से सोचेंगे बुरा था या भला, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या और भला सच है क्या, जिंदगी ख्वाब है, एक प्याली भर के मैंने गम के मारे दिल को दी, एक प्याली भर के मैंने गम के मारे दिल को दी, जहर ने मारा जहर तो मुर्दे में फिर जान आ गई, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या और भला सच है क्या, जिंदगी ख्वाब है, एक प्याली भर के मैंने गम के मारे दिल को दी, एक प्याली भर के मैंने गम के मारे दिल को दी, जहर ने मारा जहर तो मुर्दे में फिर जान आ गई, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में झूठ क्या और भला सच है क्या, जिंदगी ख्वाब है, थैंक यू वेरी मच।